दोस्तों ये चाइना एलसीडी का कार्ड है, साउंड का प्रॉब्लम है, इसके कैपेसिटर जो फटे हुए थे। अब देखते हैं आईसी चेंज करना पड़ता है या नहीं चेंज करना पड़ता है, देखते हैं क्या सूरत हाल बनती है। जी ये 19 इंच का चाइना एलसीडी लोकल मेड है। बहरहाल कैपेसिटर इसके चेंज कर दिए हैं ये चेंज कर दिए हैं। अब देखते हैं आगे क्या सूरत हाल है। फिर अब इसको ऑन करते हैं, फिर देखते हैं। अभी इसके जैक वगैरह लगाते हैं। इसको ऑन करते हैं, देखते हैं आवाज़ आती है कि नहीं आती। इसमें भी हम सप्लाई इसकी देखते हैं, एसी की लगा लेते हैं, अलग अडेप्टर लगाने की कोशिश करते हैं। लाइट ऑन हो गई, केबल लगा लेते हैं। और स्टैंड बाई से रिलीज हो गई, देखते हैं कि आवाज़ आती है नहीं आती। आवाज़ इसकी बिल्कुल थोड़ी है। पंजाब की तरक्की और खुशहाली से जलने वाले जलते रहेंगे। पंजाब में मरीम नवाज की सेटअप क्यों हो गया अब इसको फिट करके। मरीम नवाज की वसाइल को असल से रही मेहमान और रावतपुर से बिहाड़ी तक पहुंचा दिया है। रामदाना की दवाओं को मेरी बात हासिल नहीं हो रही। पंजाब के लोग मुस्लिम लीग नून की कारकर्दगी इसकी आवाज़ का प्रॉब्लम था, ये हो गया ओके हो गई है। अभी इसको फिट करते हैं, फिर चला के देखते हैं। ये एक कस्टमर लड़का एक लेके आया था, उसने घर में खुद ही खोली थी कि ये स्पीकर भी अलग निकाल के लेके आया था। अभी देखते हैं स्पीकर इसके ठीक हैं, लगा के फिर देखते हैं क्या होता है। फिर चलाते हैं इसको, पहले स्पीकर लगा लेते हैं। जी ये कार्ड मैंने फिट कर दिया अब इसका। अब देखते हैं, अब स्पीकर लगाते हैं इस पर, स्पीकरों के पेच वगैरह लगा के फिर इसको चलाते हैं। बहरहाल अक्सर गाहक ये करते हैं कि जब पैनल का जैक लगाते हैं ना LVDS का, वो उनको समझ को नहीं होती कि कैसे लगाना है। ये उल्टा सीधा लगा देते हैं और पैनल अक्सर मेन आईसी फ़ौरन शॉर्ट हो जाता है, तो करंट उल्टा जाता है, वो ख़राब हो जाता है। अभी ये इसका पैनल लगवा रहे हैं। ये जैक जो है ये बहुत एहतियात के साथ करना पड़ता है। अगर गलती से भी उल्टा लग गया तो काम उल्टा ही कर देगा। अभी हमारे पास इसका स्टैंड वगैरह नहीं है, हम इसको ऐसे ही लगाते हैं। ये ऑन हो गया स्टैंड बाई। ओके हो गया। Yeah, look, I hope that they'll ठीक stop. हो गई। They shouldn't really do that. They got suckered into this by the Iranians. You know, the Houthis largely were smart and stayed out of all this throughout the conflict.